हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम आपको बताने आ रहे हैं, अगर आप खांसी से अधिक परेशान हैं और आपको शुगर की दिक्कत है, खांसी में आराम नहीं मिलता है, बार बार खांसी होती हो, गले में खरांश, नाक का बंद होना, नाक से पानी बहना, आंखों से पानी बहना जैसी समस्या है, सीने में जकड़न रहती है, तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं लीकअप एसअप सिरप, जो कि एक शुगर फ्री सिरप है, जिसमें डेक्सोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड एंड फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड क्लोरफेनामिन पाया जाता है। इसे आप दिन में 2 बार 5 से 10 ml इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस्तेमाल करें। जानकारी चलेगी तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें।